فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه صلوات پڑھ لیں محمد وعلیٰ تمام تعریفیں اس عظیم پروردگار کے لیے کہ جو مسلسل ظالموں کی طاق میں ہے اور تمام ہدیے درود و سلام و نزوات مقدسات کے لیے کہ جن کی حمایت مظلوموں کے ساتھ میں ہے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسكين بالقرآن العظيم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام إن شاء الله من الطالبين بسأره مع وليه الامام المهدی من آل محمد علیہم السلام شکر خداوند حسین کے ساتھ پھر آج محرم کی 17 تاریخ کو حاضر ہیں برائے خدمت عزائے حسین اللہم اجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین اے خداوند عالم تو ہمیں قرار دینا عزاء حسین علیہ السلام میں رونے والوں میں سے اس دعا کے ساتھ کہ یقیناً دعا انسان کی ذمہ داری میں شامل ہے دعا انسان کی پہچان ہے دعا انسان مومن کی شان ہے دعا عبادت کا مغز ہے اور دعا خداوند عالم کی بارگاہ میں اظہار محبت ہے دعا ضرورت نہیں ہے دعا عبادت ہے اگر ہو ضرورت تو کبھی ہوگی اور کبھی نہیں ہوگی جو کبھی دعا کرتے ہیں اور کبھی نہیں کرتے وہ خدا کو مطلب کی بنیاد پہ پکارتے ہیں جو ہمیشہ دعا کرتے ہیں وہ خدا کو محبت کی بنیاد پہ پکارتے ہیں یا دائم الفضل علی البریہ شب جمعہ ہے اور شب جمعہ شب دعا بھی ہے یا دائم الفضل علی البریہ کتنا حسین ترین جملہ ہے کہ انسان جتنا غور کرے محبت کرنے والے آپ کا ساتھ دینے والے آپ پر کبھی کبھی تو فضل کر سکتے ہیں مگر ہمیشہ نہیں کرتے بہت غور کیجئے گا ایک زمانہ رہتا ہے کہ انسان کی ماں اسے اپنے ہاتھ سے کھلاتی بالآخر ایک زمانہ ایسا آ جاتا ہے کہ ماں ہاتھ سے نہیں کھلاتی ایک زمانہ ایسا ہوتا ہے کہ باپ اپنی گود میں بٹھا لیتا ہے اور گود میں اٹھا کر منزل کا سفر طے کرتا ہے ایک زمانہ ایسا بھی آتا ہے کہ باپ پھر گود میں اٹھانے قابل نہیں رہتا یا دائم ال یا دائم ال یا دائم الفضل علی البریہ باقی سب کے فضل عارضی ہیں چاہے ماں ہو باپ ہو بہن ہو کہ بھائی ہو شریک حیات ہو کہ اولاد ہو
سب کے جو فضل ہیں وہ عارضی ہیں. یا دائم الفضل علی البریہ, اگر کائنات میں کسی کا فضل دائمی ہے تو ذات پروردگار ہے. علی البریہ, ساری مخلوقات پر اس کا فضل دائمی ہے. ویا باسط الیدین بالعطیہ, اور اے وہ ذات جس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں عطاؤں کے عنوان میں, عطاؤں کی کیفیت میں, عطاؤں کی پہچان میں. غور کیجئے, کوئی سمجھتا ہو کہ خدا کے دونوں ہاتھ, تو یہ بات ہم مسلسل اپنی ان مجالس میں بیان کرتے چلے آئے, خدا کے دونوں ہاتھ سے مراد کیا ہے؟ یا باسط الیدین بالعطیہ, اے وہ ذات جس کے دونوں ہاتھ کھلے. باسط اس میں فائل ہے بسط یبسطو سے, ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء, اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو پھیلا دیتا ہے. بسط کشادگی ہے, پھیلا دینا ہے. یا باسط الیدین, آپ نے کبھی غور کیا کہ انسان عام طور پر جب کبھی بانٹتا ہے تو ایک ہاتھ سے بانٹتا ہے, لیتا ہے تو دونوں ہاتھ سے لیتا ہے. تو بانٹتے ہوئے انسان الگ ہو جاتا ہے, لیتے ہوئے انسان الگ ہو جاتا ہے. یوں کہیے کہ بانٹتے ہوئے شاید بخیل ہو جائے اور لیتے ہوئے انسان سخی ہو جاتا ہے. پھر پکار کر کہتا ہے حل من مزید, اور بھی ہے. کچھ صلوات پڑھے محمد والے محمد. تو خدا کے دونوں ہاتھ اظہار قدرت کے لیے ہیں. ہاتھ سے مراد ہاتھ نہیں ہے, ہاتھ سے مراد قدرت خدا, اظہار قدرت ہے. خدا کے دونوں ہاتھ سے مراد ایک ہاتھ خلق ہے اور ایک ہاتھ امر. الا لہ الخلق والامر, کیا نہیں جانتے کہ اللہ ہی کی ذات کے ساتھ لفظ خلق بھی منصوب ہے اور لفظ امر بھی منصوب ہے. تو خدا کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے, خلق والا بھی کھلا ہوا ہے اور امر والا بھی کھلا ہوا ہے. جس سے قدر لکھتا ہے وہ بھی کھلا ہوا ہے, جس سے قضا لکھتا ہے وہ بھی کھلا ہوا ہے. اب مانگو, مانگتے کیوں نہیں؟ پروردگار کون؟ فَإِنَّكَ فَعَالُ لِمَا تَشَا, جتنا خدا مصروف ہے نا, لفظ فعال کا ترجمہ کیا کروں, مشغول کروں تو غلط ہے. مشغول اور ہے, مصروف اور ہے. کیا مطلب؟ اب میں کیا مثال دوں؟ ابھی ایسا کبھی اتفاق ہو جاتا ہے کہ آپ میرے پاس پہنچے اور میں نماز میں مشغول تھا. نماز میں مشغول ہونے کی وجہ سے میں آپ کی طرف توجہ نہ کر سکا. تو مشغول تھا اس لیے, جب کسی ایک کی طرف مشغول ہو تو باقیوں سے منحرف ہو جاتے. لفظ منحرف شاید سخت ہو گیا, منصرف کر لیجئے, منصرف ہو جاتے. آپ نے سلام کیا, سلام کا مسئلہ الگ. آپ نے ہاتھ بڑھا دیا, ہاتھ کا مسئلہ الگ. آپ نے آواز دے لی, آواز کا مسئلہ الگ. جب تک مشغول ہوں, اللہ اکبر. غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست, غالب ندیم دوست سے آتی ہے بوئے دوست, مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں. صلوات پڑھے محمد والے محمد. پروردگار مصروف, انتہائی مصروف. مشغول یا مصروف کا مشغول, مصروف اور ہے. اردو کے لحاظ سے بات کو آسان کرتے ہوئے, عربی کے لحاظ سے فعال, پورے قرآن مجید میں دو ہی مقامات پر خدا کے لیے لفظ فعال استعمال ہوا. اور فعال کہتے ہیں صیغہ مبالغہ کو, اور صیغہ مبالغہ کا مطلب یہ ہے کہ حد سے بڑھ کر کسی کو بیان کرنا, بہت کام کرنے والا. تو کوئی کام کر رہا ہے تو فعال کہا جاتا ہے نا.
अगर खुदा कोई काम ना कर रहा हो तो उसे फाल नहीं कहा जाएगा। खुदा फाइल नहीं है, खुदा फाल है। फाइल का मतलब काम करने वाला, फाल का मतलब बहुत काम करने वाला। वो इतने काम कर रहा है कि इंसान की समझ से बाहर, फाल उल्लेमा तशा। अब चाहे आप दुआए कुमैल में मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम के जुमले पढ़ लीजिए, या फिर कुरान मजीद के अल्फाज, फाल लेमा युरीद, वो जो चाहता है, जो चाहता है, जो चाहेगा, जो इरादा करता है, जो इरादा करेगा, युरीद, जो इरादा कर रहा है करेगा, फाल उसको अंजाम दे रहा है। तो खुदा फाल है। कुछ लोग होते हैं जिनके लिए कहा जाता है जी कव्वाल हैं, फाल नहीं हैं। तो कव्वाल होना और है, फाल होना और है। कव्वाल लफ्ज कव्वाली से नहीं है, परेशान ना होइए। कव्वालियों का मसला बहरहाल रब्त में नहीं आ रहा, लेकिन कव्वाली का लफ्ज भी कौल से ही निकला है। तो कव्वाल कहते हैं बहुत बातें करने वाले को, और फाल कहते हैं बहुत काम करने वाले को। खुदा कव्वाल नहीं है, खुदा फाल है। खुदा सिर्फ बातें नहीं कर रहा, खुदा इंसानों के मसले हल कर रहा है। فَإِنَّكَ فَعَالٌ لِّمَا تَشَاءُ, गर्चे मेरा मौजू नहीं है, वरना युरीद में और यशा में क्या फर्क है, कितनी बारीकियां हैं। यशा समझाऊं कि युरीद समझाऊं, अल्लाहु अकबर। या मन इस्महु दवा में क्या समझाऊं मौला कि गुलामों के गुलामों की गुलामों की खाक भी नहीं, एक कनीज का बेटा, एक गुलाम का बेटा, क्या बताए। जो इल्म की खैरात भी तालिब इल्मों से मांग रहा हो, दुआए कुमैल इब्ने ज़ियाद, दुआए हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम, है खिज्र की दुआ मिली कुमैल को, वास्ता अली इब्ने अबी तालिब थे। है खिज्र की दुआ मिली कुमैल को, वास्ता मेरा मौला है। तो अगर अंबिया से कोई मीरास चाहिए तो आले मोहम्मद को वसीला बना लो, अंबिया की मीरास तुम तक आ जाएगी। युरीद का तर्जुमा करते हैं बाद में, वो भी इख्तिसार से, ना कि तफसील के साथ। और इसी तमहीद की मंजिल से बिल्कुल खामोशी के साथ अपने उन्वान में दाखिल हो जाएंगे, दुआ मुकम्मल भी हो जाएगी शब जुमा की और उन्वान भी शुरू हो जाएगा। अल्फाज क्या इमाम के, फ़इन्नक फ़आलुल लिमा तशा या मन इस्मुहु दवा। अब इमाम ने यशा को खोलना शुरू किया, वो जो चाहता है उसको अंजाम दे रहा, फ़आल है खुदा, किसी वक्त में मुअत्तल नहीं है, रुका हुआ नहीं है, फारिग नहीं है। फारिग हो तो आपकी दुआ सुने, वो तो बड़ा मशगूल है, मशगूल नहीं बड़ा मसरूफ है, नहीं बहुत मशगूल है, सबकी सुन रहा है, आपकी कैसे सुनेगा। या मन इस्मुहु दवा, अजीब अल्फाज हैं। ए वो जात, ए वो जात जिसका नाम दवा है। अब खाइए दवा खुदा के नाम के बगैर, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, खाइए दवा। आसिजाने गिरामी कदर, हम अपनी पिछली तकारीर से एक बात रब देते हुए चले आए कि कायनात के तमाम मामलात में, तमाम तर मसाइल में खुदा बंदे आलम का एक रोल इस तरह से सामने आ रहा है, उसमें या मन इस्महु दवा, ए वो जान जिसका नाम दवा है। अब खुदा के नाम कितने हैं, उतनी दवाएं हो जाएंगी। किसी के पास छोटा मेडिकल स्टोर है, 99 नाम है। या मन इस्महु दवा,
किसी के पास 1000 तकरीबन एक कम 1000 या 1+1000 नाम दुआए जोशन कबीर, और ये भी लिमिट नहीं है। वो तो बड़े इत्मीनान से कहता है हर अच्छा नाम अल्लाह का है। बहुत गौर कीजिएगा, हर अच्छा नाम अल्लाह का है, जिस नाम से चाहो पुकार लो। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, सारे अच्छे नाम अल्लाह की मिल्कियत है। लिल्लाह, इमाम के अल्फाज, या मन इस्मुहु दवा, ए वो दाद जिसका नाम खुद सिर्फ नाम दवा है। वज़िक्रुहु शिफा, अगर दवा चाहते हो तो नाम काफी है, और अगर शिफा चाहते हो तो याद काफी है। अगर दवा चाहते हो तो नाम काफी है, शिफा चाहते हो तो याद काफी है, और अगर बेनियाजी चाहते हो तो उसकी इताअत काफी है। ये इमाम ने लफ्ज़ फ़आलुन लिमा तशा की वजाहत की। अब कुरान कहता है फ़आलुन लिमा युरीद, वो जो इरादा कर रहा है उसको अंजाम देने वाला है, और बहुत अंजाम देने वाला है। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन, तो अरादा से पढ़ लीजिए, या इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अलल बैत व युतहहिरकुम तत्हीरा। या दाइम अल-फज़्ल अलल बरिया व या बासतल अदैने बासतल यदैने बिल अतिया व या साहिबल मवाहिब सनिया। ए वो जो बड़े महंगे और कीमती इनामात को अता करने वाला है। अल्लाहु अकबर। अब खुदा को मैं क्या जुमला, अम्र के माना में लीजिए, उसने फरमा दिया हो जा तो हयात भी हो गई, उसने फरमाया कि हो जा तो मौत भी हो गई। मौत आदम नहीं है, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो परवरदिगार ने सूरह फुरकान में लफ्ज़ कद्र को इस्तेमाल किया, वह खाला का कुल शैइन, अल्लाह ने हर शय को खल्क फरमाया, फ़क़द्दरहू तकदीरा, और उसके लिए एक मीज़ान, एक वज़न, एक पैमाइश को मुअय्यन फरमा दिया। फ़क़द्दरहु तकदीरा, कि जैसे कि उसके वज़न पैमाइश का हक था वैसे कर दिया। सूरह मुबारक फुरकान की आयत नंबर 2 के बाद सूरह मुबारक रात आयत नंबर 7, परवरदिगार ने इस आयत में भी जब बात की लफ्ज़ कद्र पर समझाते हुए, तो अल्फाज क्या हैं, परवरदिगार ने हर शय को खल्क फरमाया तो उसको बेमकदार, कुल्लु शयइन बेमकदार, हर शय को पैदा किया मकदार के साथ, यानी कि एक मखसूस वजन के साथ, मखसूस तकदीर के साथ। तो कद्र का एक तर्जुमा बन रहा है मीज़ान, मकदार, वजन। परवरदिगार ने सूरह मुबारक के तलाक में बहुत मशहूर आयत तो आप सुना करते हो, मैं यत्तकिल्ला यज्अल्लाहु मखरजा व यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु इन्नल्लाहा बालिगु अम्रिही कद जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन कद्रा। अभी मैं इस पर आऊंगा कि कदर क्या है और कद्र क्या है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, अभी आए नहीं। कभी सूरह मुज़म्मिल आयत नंबर 20, वल्लाहु युक़द्दिरुल लैल वन्नहार, अल्लाह ने रात और दिन दोनों में तकदीर रखी है, तो रात की भी तकदीर है और दिन की भी तकदीर है, सूरज की भी तकदीर है और चांद की भी तकदीर है। लश्शम्सु यंबगी लहा अन तुद्रिकल कमर वलल्लैलु साबिकुन नहर, क्या तकदीर है, शम्स लश्शम्सु यंबगी अन तुद्रिकल कमर, सूरज में हिम्मत नहीं है कि वो चांद को जाले।
वाला लैल सामिक नहार, उन्हें रात की इतनी हिम्मत है कि दिन का मुकाबला कर ले। तो दिन की भी तकदीर है और रात की भी तकदीर है। बहुत गौर कीजिएगा, कभी रफ्तार की बात कर रहा है मालिक, कभी सूरह मुबारक रात की आयत नंबर 17 में परवरदिगार ने एक और अंदाज से याद किया लफ्ज़ क़द्र को। वो अनज़ल मिन अस्समाई माअन, उसने आसमान से पानी को नाजिल किया। फसालत औदियतुन में मकदार रहा, और वादियों में पानी बहाया उसने उनकी मकदार के एतबार से, जितनी वादी की गुंजाइश थी उतना पानी उसमें बहाया उसने। तो बारिश का मसला हो तो मकदार, क्या मकदार, अल्लाह अकबर, एक एक कतरा, एक एक कतरा। खुदा ने इतनी तकदीर के और इतनी तंजीम के इतने बिल्कुल वाज़े तरीन हिसाब के साथ रखा। अब मैं हाथ जोड़ के फिर कहता हूँ कि बसा औकात नोहा लिखने वालों ने इस जुमले को लिख दिया, वल्लाहु आलम, कि किसी साहिब इल्म की खिदमत में पेश किया था कि नहीं किया। कितना पानी है जो बे वक्त बरस जाता है, अंदाज़ा है, पानी बरसता नहीं है, पानी कोई बरसाता है, और जो बरसाता है क्या उसे वक्त नहीं मालूम। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, मसला आवाम का है, मसला आवाम का है कि अगर अपने हिसाब किताब के लिहाज से मौसम खिजां, मौसम बहार, कि दिवाली हो तो कोई और त्यौहार, बारिश अगर इससे हटकर हो गई तो कहा ये बे वक्त की बारिश, बे मौसम बारिश। अच्छा, इसका मतलब आपको मौसम की खबर है, मौसम बनाने वाला बेखबर है। शायद ऐसा हुआ हो उसके यहां कि पानी ज्यादा हो गया हो, तो उसने सोचा कि अभी कौन इंतजार करे दिवाली का, कौन इंतजार करे मौसम बहार का, लाओ ही बरसा देते। क्या ओवरफ्लो, कभी कभी टैंक आपके होते हैं बने हुए ऊपर, एक वक्त है कि आपने जमीन दोस्त टैंक्स से पानी आपने ऊपर चढ़ाया, ऊपर के टैंक्स फुल हुए, एक वक्त ऐसा आया। खैर, अगर वो सिस्टम नाकारा हो जाए जो लेवल बयान करता है, तो बिल आखिर पानी बाहर गिरने लगता है। क्या खुदा ऐसे ही बारिश को बरसाता है, ये कभी वक्त पर हो और कभी बेवक्त हो जाए, फिर तकदीर तो खत्म। तो बारिश का मसला वाज़े और फरहाल, इसमें कोई शक नहीं कि सरकार खत्म ये मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जुमे का दिन था, खुतबा दे रहे थे मस्जिद नबवी में। खुदा नसीब करे मुझे और आपको जाना, और मुस्तहब तो यह है कि इंसान बाबे जिब्राइल से दाखिल हो, लेकिन बाबे जिब्राइल के अलावा बाबे रहमत भी है और बाबे सलाम भी। बाबे रहमत ही का साबिका नाम बाबे आतिका था। अल्लाह के रसूल की खिदमत में आने वाले दो तरह के लोग हुआ करते थे, एक वो जो नॉर्मल दुआ कराने आते थे और एक वो जो खास कोई परेशानी के आलम में आते थे। तो खुतबे जुमा के दौरान बाबे आतिका की तरफ से आने वाला फरियादी पहुंच गया और उसने अल्लाह के रसूल की बारगाह में हाय और वाय शुरू कर दिया। हम बर्बाद हो गए, फसलें खुश्क हो गई, जमीन बंजर हो रही है, जानवर प्यास की कमी, प्यास की शिद्दत से मर रहे, पानी कम हो गया, अब दुआ कीजिए। अल्लाह के रसूल ने दौरान खुतबा ही हाथ उठा दिए और हाथ उठाकर दुआए बारिश को बयान फरमा दिया। इतनी बारिश हुई कि उस जुमे से लेकर अगले जुमे तक बारिश होती रही, यहां तक कि अगले जुमे फिर खुतबे के वक्त दोबारा आ गया। कहता, या रसूल अल्लाह, पहले प्यास से मर रहे थे और अब डूब के मर जाने का खौफ है, अब पानी इतना हो गया है कि पानी से बचना मुश्किल हो गया।
अल्लाह के रसूल अब अल्लाह से कहिए ना पानी रोक दे। अल्लाह के हबीब ने हाथ उठाए, फरमाया हवाली ना वाला अलई ना, अब हम पर ना बरस अतराफ में बरस। तो खुदा के निज़ाम के एतबार से बारिश का हर एक कतरा उसके मकाम पर पहुँचाने के लिए खुदा ने फरिश्तों को मुअय्यन फरमा दिया है। कोई कतरा भी ना इजाफी है ना कमी है, हर कतरा उसके अपने मकाम पर एक तकदीर के साथ, एक तकदीर के साथ। खुदा का ऐलान है ना कि उसने हर शय को बनाया तकदीर के साथ। और कभी सूरह मुबारक तलाक में आयत नंबर 7 में खुदा ने वमन कुदरा अलैह रिज़्क़ुहु, जो आपका मसला, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, रिस्क पर आ गए। रात और दिन तकदीर के साथ, आसमान से बारिश तकदीर के साथ, हर शय की खिलकत तकदीर के साथ। खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दरा फहदा, सूरह आला, हर शय की तकदीर के साथ। और रिस्क माना मुख्तलिफ हो गए, वमन क़द्दरा अलैहि रिज़्क़ुहु, इसका रिस्क तंग कर दिया गया। तो कुदरा के माना हुए कि तंग का मतलब तंग नहीं है, बल्कि जिसके रिस्क को खुदा ने महदूद किया, एक हद में रख दिया, उसे चाहिए कि उसी हद में से खर्च करे। मुझे तो वो एक बूढ़ी खातून है, उसके कौन सी मीरास होगी, कौन से उसके पास सरमाया होगा। बेचारी, नाम था मोमिना का शतीता, थी आशिक आले मोहम्मद। जब इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से नुमाइंदा जो वहाँ मौजूद मोहम्मद इब्ने इब्राहिम बयान किया गया, कहते हैं वो सबके खुमस और माल अमवाल को जमा कर रहे थे, तो इसने भी अपने कुछ दिरहम लाके दिए और हाथ का काता हुआ, अपने हाथ का काता हुआ कपड़ा, हाथ का बुना हुआ कपड़ा, आसान लफ्जों में होम मेड कपड़ा लाके दिया कि ये मेरी तरफ से खुमस का उनवान है, जाकर इमाम मुसी काजिम अलैहिस्सलाम को दे देना। तो कहते हैं कि उसने पहले तो चेहरा जरा सा बसोर लिया, बना लिया, ये क्या तुमने दिया है, इतने सारे कपड़ों के थान कीमती कीमती, उसमें ये होममेड कपड़ा, इतने सारे दीनारों में ये चंद सिक्के पुराने से, ये तुमने क्या दे दिया है। अल्लाहु अकबर, इमाम तक बात नहीं पहुंची है, कनीज भी ऐसी है जो वकील और नुमाइंदे से कहती है बात सुन लीजिए, अगर खुदा खुदा होते हुए मुझे इतना थोड़ा देने से नहीं शर्माया है, तो मैं कनीज होते हुए अगर उसका हक अदा करूं थोड़ा, तो मैं क्यों शर्माऊं, जितना उसने मुझे दिया उसमें से मैंने दिया। अलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जितना उसने मुझे दिया, वमन कुदरा अलैहि रिज़्क़ुहु, हम शिकायत तो जानते हैं, तंगी रिस्क के खत्म करने का तरीका नहीं जानते। फलयुन्फिक ज़ुसअतिन, कभी सूरह तलाक की मुकम्मल आयत पढ़िए, आयत नंबर 7, तो आपको अंदाजा होगा कि जिनको परवरदिगार ने बढ़ाकर दिया है उनसे बढ़ा के मांगता है, जिनको कम दिया है उनसे कम ही से मांगता है। मांगता दोनों से है, पर ये मांगता नहीं है, ये तुम्हारे रिस्क के दरवाजे तुम पर खोल रहा है। तो आइए लफ्ज़े कद्र को तलाश करते करते हम तकरीबन 5 से 6 आयात तक पहुंच गए। परवरदिगार ने लफ्ज़े कद्र को इस्तेमाल किया, तो सीगा जो लफ्ज है उसके क्या कद्र पढ़ना चाहिए या कदर। इन्ना अनज़लना हो फी लैलतिल कद्र है या कदर है, क्या है, दाल पर जबर है कि सुकून की अलामत है, कद्र है या कदर है,
दोनों अल्फाज कुरान में इस्तेमाल हुए, मगर सूरह नज़ल अपने सुकून की अलामत हो तो आप सुकून बेफिक्र रहिए, मैं उतरूंगा अपने वक्त पर, आप सोइए कि जागिए। अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद। और ना अपना बदलूंगा उनवान, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, तो लफ्ज़े क़द्र सुकून के साथ पढ़िए दाल पर, तो यह है मसदर। और अगर पढ़िए दाल पर फतह के साथ यानी जबर के साथ क़द्र, आपको हमारी क़द्र नहीं है भैया, लफ्ज़े उर्दू, तो यह है इसमें मसदर। इन दोनों में कितना हसीन फर्क है, एक है लफ्ज वजू, एक है लफ्ज वजू। आप क्या कर रहे थे, वजू कर रहे थे या वजू कर रहे थे? अमल का नाम है वजू, अमल के नतीजे का नाम है वजू, ठीक। एक है गसल, एक है गुस्ल। इसी अंदाज से बहुत फारसी की मिसाल लीजिए, अब फारसी की मिसाल कहिए उर्दू में कहिए, बात तकरीबन बराबर हो जाती है। एक है लफ्ज जिंदगी, ये मसदर है, एक है जिंदगानी, ये इसमें मसदर है। तब दोनों बातें करीब करीब आ गईं, लेकिन ये कदर कहिए या कदर कहिए, दोनों के माना तो आप बता रहे हैं, मकदार है, मीज़ान है। परवरदिगार ने ऐसा निज़ाम कायनात का बनाया है कि कहीं पर भी, कहीं पर भी हिसाब किताब से खाली नहीं है। आइए इस हिसाब किताब की दो मिसालें आपकी खिदमत में। कहते हैं कि जमाना गैर मासूम का था हुकूमत का, और दो खवातीन के दरमियान आपस में इख्तलाफ हुआ। एक जमाना ऐसा रहा कि जब इंसान नहीं जानता था कि किस तरह किसी की वल्दियत को, किसी की औलाद की निस्बत को पहचाना जाए। तो दोनों के यहाँ और एक साथ हुई विलादत, एक के यहाँ बेटी हो गई, एक के यहाँ बेटा हो गया, और बेटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, और दोनों बेटे पर ही मुसिर थीं कि ये हमारा है, ये हमारा है, ये हमारा है, एक है बेटा। तो एक बेटा एक का तो हो सकता है, दो का नहीं होगा। और जब यह मुश्किल मसला आया दरबार खिलाफत में, जब कभी खिलाफत भी मुश्किल में आई तो झुकी इमामत के दरवाजे पर। तो भैया अब बिलवास्ता झुको या बिलावास्ता झुको, हमने बिलावास्ता सीख लिया है, हम खिलाफत से होकर नहीं आते इमामत तक, हम नबूवत से ही इमामत पे सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर पहुंच जाते। आना तो पड़ा था खिलाफत को भी इमामत के दरवाजे पर। और अब इन दोनों के झगड़े को निपटाने के लिए, अब आपको मालूम है कि दो औरतें लड़ रही हों तो चाहे इंसान कितना ही होशियार चालाक क्यों ना हो, दो औरतों की लड़ाई में फैसला करना आसान नहीं होता। इसलिए घर में सुकून चाहिए तो एक ही काफी है। लफ्ज़े अदालत तो अपने मकाम पर है, हम सुकून की बात कर रहे हैं। खैर बातें बड़ी आसान सी, वो दोनों खवातीन लड़ रही हैं और आ गई लड़ते लड़ते खलीफा जी के पास। अब वो अपने घर में संभाल ना पाते थे, यहां के संभालते। और इस मुश्किल को उस जमाने में जितने उनके मखसूस लोग थे उनसे राबता किया कि भाई क्या किया जाए, कहा हमारे पास तो कोई हल नहीं है, कैसे बताएं, रंग देख के बताएं कि माँ से मिलते हैं बच्चा या माँ से नहीं मिलता, क्या शक्ल देखें, रंग देखें, बाल देखें, क्या देखें? अभी जमाना वो नहीं कि डीएनए करवा लें। और अब तो माशाल्लाह कुछ डीएनए के नाम पर जो भी हो सकता है वो हो जाता है। आपको मालूम है ना कि जब वो सिंध की लेबॉरेटरी में दिया गया टेस्ट होने के लिए, तो वो कौन सा अंदाज है कि जो उंगली से
शहद चेक हो रहा है। अब खैर ये कहीं मसला कहीं और ना मुड़ जाए, तो जहालत का तो कोई मसला ही नहीं है। अब वहां पे कोई ऐसा उनवान नहीं था। ये दोनों परेशान, कौन जो चीफ जस्टिस जमाने का है वो भी, और खुद साहब इख्तदार वो भी परेशान है। और दोनों परेशान होकर बिल आखिर बाकियों को लेकर आ गए दरे अली इब्ने अबी तालिब, आ गए। लफ्ज है ना, मरता क्या ना करता, बिल्कुल फिट आता है यहां पर। मरता क्या ना करता, तो मजबूरी में जो आए दरवाजे अली पे वो अली वाला नहीं है। जो मजबूरी में दरवाजे अली पर आए वो अली वाला नहीं है, याद रखिएगा। मरता क्या ना करता आए दरवाजे अमीरुल मोमिनीन पर, और आने के बाद कहा कि आप इसका हल बताइए। इमाम तशरीफ फरमा थे, क्योंकि हैं तो वो तुराब, पसंद करते थे तुराब पर बैठना, और आपने तुराब को जरा सा हाथ में उठा के फरमाया तुम्हारे इस मसले का जवाब तो इस खाक के उठाने से भी आसान है। हकीम का कोई फेल हिकमत से खाली नहीं होता। बोला आपको जवाब देना था, आप जवाब सीधा सीधा देते, ये मट्टी उठा के क्यों मिसाल दी है, या कुछ तो समझो। अगर इतना भी इल्म में बुलंद होते जितना मट्टी हमारे हाथ में बुलंद। इतना भी बुलंद होते नहीं, मुमकिन नहीं है। फिर इमाम ने इरशाद फरमाया सुनो, इन दोनों खवातीन को बिठाओ दो हुजरात में ले जाकर, और इनको दे दो ऐसे जर्फ जिसमें ये शीरे मादर को जमा कर सकें। तकदीर, वजन। और उसके बाद उन दोनों प्यालों से इन दोनों शीरे मादर को अलग अलग वजन कर लो। खुद ब खुद मालूम हो जाएगा बेटे की मां कौन है और बेटी की मां कौन है। जब ये सुना तो हैरान हो गए, और वाकया ऐसा ही हुआ कि बेटी की मां का शीर का वजन बेटे की मां के शीर के वजन से निस्फ था, बिल्कुल शीर बराबर था। बहुत गौर कीजिए, शीर बराबर था, वजन निस्फ था। ऐसा नहीं है कि शीर में फर्क हो कि ज्यादा लिया मकदार में कम लिया, नहीं, शीर बराबर था। बराबर शीर में वजन में फर्क था। अल्लाहु अकबर। कहने लगे हजरत, समझ रहे ना, ये कहां से लिया आपने? हलवात पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इमाम ने इशारा फरमाया कुरान मजीद में सूरह मुबारक निसा में मौजूद है दो मकामात पर, वलिज़्ज़करे मिस्लो हज़्ज़ल उन्सयैन। खुदा ने जब से कायनात को बनाया, जब से कायनात में इंसान को बनाया, उसने वजन रखा है। अच्छा रखा नहीं, बताया भी है कि मर्द के लिए और औरत के लिए वजन में इतना ही फर्क है कि दो उन्सयैन, दो हों उन्सा, एक हो ज़कर, दोनों बराबर। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो इतना ज्यादा हसासियत है वजन के मामले में। तो तकदीर क्या है, कदर क्या है? परवरदिगार ने इंसान को खल्क फरमाया तकदीर के साथ, पूरी कायनात को बनाया तकदीर के साथ, और ऐसा बनाया कि एक लम्हे ना आगे हो सकते ना पीछे हो सकते, इस अंदाज से बनाया। हत्ता के सूरज को, चांद को, हरकतों के साथ तमाम फलकियात को इस अंदाज से मुनज्जम किया। लेकिन रुके रहिएगा, दो माना है रागिब ने मुफरदात रागिब में लिखा इस जुमले को, ये दो माना है तकदीर के। एक माना ये कि परवरदिगार ने तकदीर बनाई कौन में, कैफियत में, खिलकत के एतबार से,
तो बांस की बनाई, मुस्तकिल बनाई और बना के छोड़ दिया, और बांस की ऐसे बनाई कि उसमें बाद में तब्दीली की गुंजाइश रखी गई। बहुत गौर कीजिएगा, मैं मिसाल देता हूँ बड़ी आसान सी, और अभी हम मुश्किल बहस में दाखिल नहीं हुए। तो पहली मिसाल तो एक हजर, एक पत्थर, एक उसकी तकदीर है, उसका साइज, उसका वजन, ऊपर से नीचे आना, ये सब क्या है? तकदीर है। जब से कायनात बनी तब से खुदा ने हर पत्थर के गिरने का वक्त मुअय्यन किया हुआ। मैं कल आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था, और नमाज गुफैला में तो खैर आप तिलावत करते ही हैं माशाल्लाह, वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यालमुहा, और कोई पत्ता भी टूट के नहीं गिरता मगर खुदा के इल्म में रहता है। खुदा का इल्म क्या है? इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के अल्फाज को लाने से, मैं अरस्तु के शागिर्दों की बात करूं या सदराईयान की बात करूं, बड़ी आसान सी मिसालें, मकूले अदम बयान करूं, मकूले वजूद बयान करूं, मकूले वजूदी क्या है, मकूले अदमी क्या है, ये एहतियाज का मसला, ये इंसान कायनात के एतबार से, ये जो आप बयान कर रहे हैं कि परवरदिगार ने पूरी कायनात में तमाम निजाम को बनाया बिल्कुल अंदाजे के एतबार से, अंदाजा मतलब उर्दू का अंदाजा नहीं है, ये सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, ये अंदाजा गिरी है कि उसने अपने इल्म के एतबार से हर शय को एक मखसूस तकदीर यानी मखसूस वजन के साथ मखसूस एतबार से खल्क फरमाया, हत्ता कि हर पत्थर को भी, ये जो आज पत्थर गिरा है, इस पत्थर के गिरने का वक्त, इसका मौसम, इसका तमाम मामला खुदा ने उस दिन मुअय्यन कर दिया था जब इसको बनाया था। अब सिर्फ एक मिसाल देता हूं, पत्थर तो गिर रहा था, ये सेब की मिसाल नहीं है कि ऊपर से गिरा तो कहे अच्छा जमीन खींचती है, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, नहीं, परवरदिगार का निजाम है, परवरदिगार का निजाम है ऊपर से नीचे आना। पत्थर को बनाया, ऊपर से नीचे गिर रहा है, अचानक नीचे गुजरते हुए किसी हैवान ने पत्थर को देखा, रब से दुआ मांगी, मालिक मालिक बचा ले इससे वरना मैं तो मर जाऊंगा। अब तकदीर क्या थी कि पत्थर जमीन पर इसी वक्त में आएगा, यह कदर कजा क्या हुई कि खुदा ने पत्थर के रुख को जरा सी हवा की स्पीड बढ़ाई, हयात बच गई, पत्थर इससे हटकर गिर पड़ा, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, तो हजीदाने गिरामी कद्र, लफ्ज कजा और पर आने से पहले लफ्ज कद्र की वजाहत मुकम्मल कर दें। परवरदिगार ने मुख्तलिफ मकामात पे कद्र को इस्तेमाल किया, तो कद्र के एक माना है कि मुअय्यन कर दिया इस पत्थर को, और एक तकदीर वो है जिसमें परवरदिगार ने गुंजाइश रखी। क्या मतलब? शिक में मादर में कैसे हालात होंगे, कौन कितने महीने रहेगा, एक बीज जमीन के अंदर कितना अरसा रहेगा, और फिर जब बीज जमीन से बाहर निकलेगा, तकदीर है, जैसे ही बाहर निकलेगा उसे कितना बाहर इलाका खुला मिलेगा, कभी अपना रास्ता बदलेगा, ये तब्दील हो रही है, तकदीर तब्दील हो रही है। मैं अभी वहां पर नहीं पहुंचा कि आपसे कहूंगे खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, ये आप सुन चुके हैं शब कद्र की वजाहतों में, खुदा ने आपको तो खुद बुलाया है, आओ आज की रात आओ, तुम्हारा फैसला, तुम्हारी तकदीर तुमसे पूछ के लिख दूं, सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, अब जिसको तकदीर लिखवानी हो
बातें आसान है ना बिल्कुल। लफ्ज कजा और कद पर लफ्ज कद में परवरदिगार ने एक निजाम बनाया पत्थरों के लिए यानी जमादात के लिए, एक है नबातात हैवानात और इंसानों के लिए। हो सकता है ये भी रागिब का जुमला है, हो सकता है ऐसा ना हो, हो सकता है आने वाला दौर इल्मी इससे आगे बात को बयान करे। कोई बात हर्फ आखिर नहीं है, हर्फ आखिर वही है तो इमाम आखिर फरमा देंगे, बाकी सब इल्मी आभास हैं। और इल्मी आभास में बस एक जुमला आपकी खिदमत में और कहूं फिर बात को आगे बढ़ा दें कि परवरदिगार ने जब कायनात को बनाया, तकदीर बनाई, खल्क फरमाई तकदीर को, तो क्या बिल्कुल ऐसे कर दिया कि जैसे कोई ऑटोमेटिक घड़ी में सेल डाल के छोड़ दे, बस चलती रहेगी, कब तक चलेगी? और जब तक इसमें सेल बाकी रहेगा। तो अगर उन्वान ये कि तकदीर बना के खुदा ने तफ्यूज कर दिया, सुपुर्द कर दिया इल्लत के मालूल को, कि जब तक इल्लत रहेगी मालूल के साथ मालूल पे काम होता रहेगा, अब कायनात जाने कायनात का निजाम जाने, नहीं ऐसा नहीं है। इसको समझाने के लिए पहले कुरान मजीद में दो मकामात पे इस्तेमाल हुआ कि कायनात की हैसियत क्या है, बल्कि अभी जरा सा मैं आपको और आसान कर लूं बात को कि अभी हम फिलहाल ये समझते हैं कायनात में इंसान नहीं है। अभी थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लेते हैं कि फर्ज मुहाल लैसा बे मुहाल, किसी मुहाल का फर्ज करना मुहाल नहीं होता, इंसान नहीं है, घबराइए नहीं, अब इंसान कोई नहीं, अब खुदा है और कायनात है। ये इंसान की बहस अलग होती है ना कि इंसान साहिब इरादा है, इख्तियार है, बिलजब्र है, बिलतफीज है, क्या है ये? अब कायनात और खुदा है। अब बताइए कि खुदा ने कायनात को बनाकर मिसल एक खिलौने के इसमें सेल डाल दिए, चलता रहेगा, जब तक सेल चलेंगे चलता रहेगा। अब खुदा इस इल्लत और मालूल के निजाम में आया इख्तियार रखता है या इख्तियार नहीं रखता? उसने बना दिया आप तो ये चलेगा, आप भी इसको नहीं रोक सकते। कभी ऐसा होता है कि इंसान मजबूर हो जाता है, अपनी बनाई हुई चीज को रोक नहीं पाता, कि जी भाई ये तो रुकेगी टाइम पे जाकर, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, लीजिए अभी इसी मंजिल पे मैं आपको रोकते हुए फिर दावत देता हूं कि अभी आपके हाथ में तकदीर है, बनाना चाहते हैं शब जुमा है, शब जुमा। कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान चल कर जाता है नेकियों की तरफ, कभी नेकियों के दरवाजे चल कर आते हैं इंसान की तरफ, तो आपका टाइम तो बच रहा है ना, जहमत से तो बच रहे हैं ना, तो फर्श अदाए हुसैन पर बैठकर कैसे हो सकता है? कोई करीम ना हो तो कम से कम सखी तो होगा। तो अभी आपकी खिदमत में मैं इल्तमास करूंगा वॉलंटियर्स के, वो आएंगे और वो आपसे एक नेकी का मुतालबा करेंगे, बस ये सोचकर कि शतीता बीवी ने अगर अपने पास से खोटे सिक्के भी दिए हों तो कबूल हो जाते। इंशाल्लाह तमाम साहिबा ने ईमान के रिश्त में बरकत की सलावत पढ़ लें मोहम्मद वाले मोहम्मद। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत।
गाड़ी स्टार्ट कर दी, अब आप इसको ऑफ नहीं कर सकते। आपका इसका टाइम पीरियड मखसूस है कि 5 मिनट के बाद अपने आप रुकेगी। मसलन और सी मिसालें आपके पास मौजूद हैं ऐसी। क्या खुदा ने कायनात को बनाया इस तरह से है कि इल्लत और मालूल, और बनाने के बाद अब निज़ाम कायनात को कायनात के तबीई निज़ाम के हवाले कर दिया। अब ये चलता रहेगा अपने आप, जैसे कोई बच्चा खिलौने में सेल डालकर उसको छोड़ दे। अब रात भर आप परेशान रहिए, आवाज़ कहाँ से आ रही है? जब तक बटन ऑफ ना कीजिएगा तब तक ऑफ नहीं होगा, या जब तक सेल इसके ना निकाले ऑफ नहीं होगा। या मिसाल घड़ी की, घड़ी की टक टक चल रही है, इसमें जब तक सेल पड़ा हुआ है चलती रहेगी, क्योंकि सेल मौजूद है, इल्लत है, इल्लत है तो घड़ी चल रही है, मालूल। बात वाज़ेह। क्या खुदा ने कायनात को ऐसे बनाया है कि बनाया इल्लतों के जरिए से और इल्लतों के बाद मालूल के साथ राबता करके छोड़ दिया इसे? अब ये चलता रहेगा और खुदा इस तमाम तर निज़ाम से अपने आप को अलग कर ले। मैंने बड़ी एहतियात से जुमले मुकम्मल किए, मौजू आसान नहीं है। खुदा मुअत्तल अगर समझा जाए, अलायाज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। हालांकि हमने आज की मजलिस शुरू की फ़ाल से, अब आइए गौर कीजिए सबूत क्या। पहली बात तो याद रखें कि कायनात रुकी हुई नहीं है, कायनात बढ़ रही है, कायनात बढ़ रही है। कायनात की 3 सूरतें मुमकिन है। या तो कायनात जिस साइज में थी खुदा ने बनाई थी उस साइज के अंदर है, या कायनात छोटी हो रही है या बड़ी हो रही है। कायनात का जिस साइज में खुदा ने इसको बनाया था उस साइज में होना मुहाल है। क्यों मुहाल है? इसलिए कि मुसलसल कायनात में अगर ये कहें कि अपने मकाम पर रुकी हुई है तो फिर ये आदम में चली जाती है। इसका चलना इसके वजूद की अलामत है। अब चल रही है यानी बड़ी हो रही है, तो बड़ी होने में 2 बातें, या छोटी हो रही है बड़ी हो रही है। छोटी हो नहीं सकती, क्यों? कि नक्ज़ अर्ज़ हो जाएगा, साइज कम हो जाएगा, और नक्ज़ अर्ज़ भी महाल है, फिर बड़ी हो रही है तो बड़ा कौन कर रहा है? घड़ी होने के लिए घड़ी की मिसाल और है। घड़ी जितनी बड़ी आपने लगाई थी, मैं क्या जुमले इस्तेमाल करूं, घड़ी में जितने हिस्से 12 थे 12 ही रहेंगे, 14 नहीं होंगे, 16 नहीं होंगे। और अगर बात करें उनकी जो इसके दरमियान में घूम रहे हैं, वो 3 है ना, वो 3 रहेंगे, 5 नहीं होंगे। तो घड़ी अपने मकाम पर जिस तरह है रहेगी, ना छोटी होगी ना बड़ी होगी, लेकिन कायनात मुसलसल फैल रही है। जब फैल रही है तो आइए पहले तो इसका मिसाल कुरान से लेकर आते हैं। परवरदिगार ने कायनात को समझाने के लिए इंसान से बात की, 2 मकामात पे लफ्ज इस्तेमाल हुआ, वो अंतुमुल फुकरा वल्लाहुल गनीउल हमीद। तुम सब के सब मोहताज हो। कायनात का अफजल तरीन शाहकार कौन? इंसान। इंसान मोहताज है तो कायनात भी मोहताज है, और कायनात सरापा एहतियाज है। मत कहिए कि एहतियाज मकूले आदमी है, नहीं, मकूले वजूदी है एहतियाज। आसान करते हैं बात। पूरी कायनात में से अगर आप माइनस करें एहतियाज को, तो कायनात माइनस एहतियाज इक्वल टू कायनात माइनस कायनात। सिर्फ एहतियाज है कायनात में और कुछ नहीं। सूरज चलने के लिए, चांद चलने के लिए, सितारे चमकने के लिए, आसमान के इस्तेहकाम के लिए, जमीन के इस्तकरार के लिए एहतियाज है ज़ाते परवरदिगार आलम। अगर कायनात से एहतियाज को माइनस कीजिएगा तो कायनात माइनस कायनात। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हो नहीं सकता कि कायनात को चलाने वाला 2 आमिल चाहिए, एक जिसने इसको वजूद दिया हो,
शायद बहुत नाजुक मंजिल पे हम दाखिल हो रहे हैं आज, बाकी बातें कल होंगी, और बहुत डरते हुए बातों को बयान कर रहा हूं मैं। कायनात नहीं थी फिर हो गई, नहीं थी हो गई। आदम से वजूद में आई नहीं, आमर से वजूद में आई। आदम से वजूद का तस्वुर महाल है। कोई भी वजूद वजूद से तो वजूद में आ सकता है, आदम से वजूद में नहीं आ सकता। और आज बस सत्ता को रोकते हुए एक सवाल किया था कुदरत खुदा के एतबार से इब्ने कव्वा ने, एक बहुत बहस करने वाला बदजुबान सर फिरा हुआ फलसफी कहिए उसे आप, गुजरा था। उसने सवाल किया मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से, सवाल क्या किया था? बहुत मशहूर सवाल है मगर उसके दो अंदाज अलग अलग। सवाल किया, कहता है कि ये बताइए क्या खुदा इस बात पर कादिर है, क्या खुदा इस बात पर कादिर है कि वो इस पूरी कायनात को एक अंडे के बराबर, अंडे के बराबर साइज में बंद कर दे। मगर ना तो कायनात का साइज छोटा हो और ना अंडे का साइज बड़ा हो। बहुत गौर कीजिएगा, मैं फिर बहुत आहिस्ता आहिस्ता पढ़ता हूं। क्या खुदा इस बात पर कादिर है कि यजीद को जन्नत में भेज दे? मैंने बिल्कुल सवाल बदल दिया आपके लिए। क्या आप इस बात पर कादिर हैं? एक गिलास ये रखा हुआ है, एक सेवरेज का पानी नीचे पड़ा हुआ, आप इस बात पर कादिर हैं? अपना मुंह इससे धोएं या इससे धोएं, क्या करेंगे? कादिर तो हैं, चाहें तो ये गंदे पानी से मुंह धो लें और चाहें तो ये साफ से मुंह धो लें। ये तीनों मिसालें बन गई अलग अलग, लेकिन पहले मिसाल लगी जो मौला की बारगाह में थी। लफ्ज़े कद से लफ्ज़े कदर से लफ्ज़े कादिर तक का सफर एक एक लम्हे के लिए बस। थक गए, लिबास पढ़ लें मोहम्मद वाले। इमाम से पूछा गया मौला बताएं खुदा इस बात पर कादिर है? देखिए बिल्कुल हमारी गुफ्तगू इस वक्त ना तो रिवायात ना तो नकलियात पे हो रही है बल्कि अकलियात पे हो रही है। आपका माइंड क्या कहता है? क्या खुदा इस बात पर कादिर है कि कायनात को अंडे के बराबर हजम में समो दे, दाखिल कर दे? शर्त यह है कि ना तो कायनात छोटी हो और ना अंडा बड़ा हो। अजीब जुमला है, फरमाया ज़ाका ला यकून, ऐसा नहीं हो सकता। अल्फाज पे गौर कीजिएगा, खुदा इस बात पर कादिर है या नहीं वो अलग मौजू है। ज़ाका ला यकून, रुके रहिए, बिल्कुल इसी अंदाज का एक और सवाल इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की बारगाह में किया गया। और वो मशहूर मारूफ आपके जहन महफूज हो चुका है, इसी वाले से पढ़ देता हूं। इमाम की खिदमत में ऐसे कोई मुल्हिद पहुंचा हुआ है, अब खुदा मालूम अबू शाकिर विसानी कौन है, कहता है कि आप बताइए कि खुदा इस बात पर कादिर है कि वो इस पूरी कायनात को एक अंडे के बराबर हजम में समो दे, ना अंडा बड़ा हो ना कायनात छोटी हो। इमाम ने ना जवाब हाँ में दिया ना जवाब ना में दिया। फरमाया अंडा तो बहुत बड़ा है, अगर मसूर की दाल के दाने के बराबर खुदा कायनात को समझे तो मान लोगे इसे? अब ना ये इकरार है
और ना ये इनकार। बहुत गौर कीजिएगा, मैं ज़रा सा आपको करीब लाया इस मौजू पर कि मौलाए मुत्तकियान के जुमले हो ज़ाका ला यकून, ये तुमने सवाल जो किया सवाल ही गलत है। तुमने जो सवाल किया है ज़ाका ला यकून, इमाम ये नहीं फरमाते कि खुदा कादिर नहीं है, नहीं, ज़ाका ला यकून, तुम्हारा सवाल नाकिज है। क्या मतलब? अब यहां पर जो सदराइयान है कहते नहीं है, उन्होंने इकनाई जवाब दिया था मौला ने, इकनाई जवाब नहीं दिया था, बुरहानी जवाब दिया था। क्या मतलब? का नक्स हो रहा है, सवाल में नक्स है। नक्स कैसे है? क्या तुम कहते हो एक वक्त में कायनात छोटी हो, कायनात छोटी ना हो? बहुत गौर कीजिएगा, कायनात छोटी हो, कायनात छोटी ना हो, अंडा बड़ा हो, अंडा छोटा ना हो। एक वक्त में तुमने दो नकीज जमा किए, तुम चाहते हो ये कायनात जितनी बड़ी है ये छोटी ना हो, फिर कहते हो कि अंडे के अंदर रहने जितनी छोटी हो जाए, फिर कहते हो अंडा अंडा रहे बड़ा भी ना हो और इसमें कायनात भी आ जाए बड़ा भी हो जाए। और तुम्हारे सवाल में नक्स, खुदा की कुदरत में सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, देखिए दोनों बातें वादे कर दी मैंने, मैं ऐसे कुदरत परवरदिगार इमाम अलैहिस्सलाम की मिसाल ये मादी लिहाज से नहीं थी। इमाम फरमाते हैं कि एक मसूर की दाल के दाने के बराबर फर्जंदे मासूम हुज्जते खुदा। एक मसूर क्यों? इसलिए कि मौलाए मुत्तकियान का दौरे इल्मी अलग है और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का दौरे इल्मी अलग है और दोनों मासूमीन के जमाने के शागिर्दों का लेवल अलग अलग है। अब छठे इमाम अपने सामने साहिल से फरमाते हैं कि खुदा इस बात पर भी कादिर है कि चाहे तो एक मसूर की दाल के दाने के बराबर हजम में कायनात को रख दे, ना कायनात छोटी हो ना मसूर के दाल के दाने का जो हजम है वो बड़ा हो। अजीब बात है, तो हैरान हो कि मुझसे कैसे मुमकिन है। शायद अगर आज बारहवें इमाम के दौर का इंसान हो तो मान जाए बात को, पूछे ही नहीं आगे। क्यों? कि छठे इमाम के दौर के अफराद का इल्म अलग था और बारहवें इमाम के दौर के अफराद का इल्म अलग है। कभी साथ में बड़ी बड़ी कैसेट्स होती थीं जिनमें मजालिस को रिकॉर्ड किया जाता था, और हमें तो याद है पहले वो कभी रैले के अंदाज में होती थी, वो बड़े बड़े अंदाज रील के होते थे, इस पर रिकॉर्ड होती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता तरक्की हुई और सीडीज मुतारिफ कराई गई, फिर सीडीज के बाद डीवीडी आ गई, उसके बाद और आगे अभी यूएसबी आ गई, और आगे बढ़ेंगे। तो बहुत करीब है कि इंसान एक डॉट में सारी लाइब्रेरी को जमा कर ले, बहुत करीब है। तो मैं इसलिए कहता हूं कि अगर आज के दौर का इंसान होता तो पलट के मौला से पूछता नहीं, मौला कैसे मुमकिन है, हाउ पॉसिबल। कि इमाम फरमाते हैं देखो तुम अपनी आंख खोलो, आंख खोली, देखो आसमान को, देखा आसमान को, देख लिया, आंखें बंद करो, आंखें बंद करो, आसमान आंखों में आ गया ना, आसमान छोटा भी नहीं हुआ, आंख बड़ी भी नहीं हुई, देखो जमीन को, आंख बंद करो, देखो पहाड़ को। अब आंख में कितनी सलाहियत है ये अलग मौजू है, लेकिन एक मानवी एतबार है, इल्मी एतबार है, एक मादी एतबार है। मौलाए मुत्तकियान के दौर में सवाल मादी एतबार से था कि पूरी कायनात, पूरी कायनात हजम के लिहाज से, मादे के लिहाज से इतनी बड़ी रहे और इतनी छोटी हो जाए। फरमाया ज़ाका ला यकून,
तुम्हारे सवाल में तनाकुब है। सवाल सही करो तो जवाब अली देगा तुम्हें। अभी जो आपके जहन में बात आए तो हमसे शेयर कर सकते, बाकी बातें कल करेंगे, वक्त खत्म हो गया। और जाने से पहले खत तो पढ़ दो मौला का। अकीदे के साथ अमल भी तो हो जाए। 4000 साल पहले जरतश्त के जो पैगाम लाने वाले और उसके पैगाम को बढ़ाने वाले थे, उनके 3 जुमले थे उनके खास। वो कहते थे पिंदारे नेक, किरदारे नेक, गुफ्तारे नेक, 3 बातें। 4000 साल पहले की तहजीब 3 बातें कहती थी, एक पिंदार, एक किरदार, एक गुफ्तार। पिंदार माने नियत, किरदार माने आमाल, गुफ्तार माने गुफ्तगू। 3 नेक होनी चाहिए, नियत भी नेक हो, अमल भी नेक हो और गुफ्तगू भी नेक हो। और हम गुफ्तगू में शामिल थे कि खत पढ़ रहे थे इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का। और खत में हम पहुंचे थे कि अपनी जुबान के इस्तेमाल के बारे में इमाम ने आपकी जुबान के इस्तेमाल के बारे में मेरे बारे में फरमाया कि अपनी जुबान को रोक कर रखो सिवाय खैर के ना बोलो। वो अक्सरु मिन तस्बीह व तहलील व सना अलै व तदर्रु अलै, आसिफ इंतहाई इख्तिसार के साथ इसकी वजाहत। फरमाया बहुत ज्यादा करो, अक्सरू। अक्सरू क्या है? अमर तशकीकी है, सबके लिए बराबर नहीं है। किसी के लिए 10 मरतबा पढ़ना बहुत होगा, किसी के लिए 100 मरतबा पढ़ना बहुत होगा। लफ्ज कसरत बराबर नहीं है, किसी के लिए 500 मरतबा पढ़ना बहुत होगा और किसी के लिए 1000 मरतबा पढ़ना भी इम्कान है कुदरत में उसकी। तशकीक, इसको जितना पढ़ना मैसर हो उतना पढ़े। क्या पढ़े? अल्लाह की तस्बीह पढ़े, अल्लाह की तहलील पढ़े और अल्लाह की सना को बयान करे। बस अजदाने मोहतरम, करबला के मैदान से लेकर और शाम के टूटे हुए जिंदान तक कभी सर सजदे में थे तो तस्वीर खुदा करते थे, कभी सर नो के सेना पर थे तो जिक्र खुदा करते थे। और आज शब जुमा भी है, रोने के लिए आमादा होना। इमाम की शहादत को 7वां दिन है, यानी 7वां दिन हो गया, सकीना को नींद नहीं आई। हाँ गश आ जाते थे, अब फर्क समझाऊं गश क्या होता है, नींद क्या होती है। इंसान गश में घंटों पड़ा रहे सुकून नहीं मिलता उसे, नींद अगर 1 घंटे की भी हो सुकून मिल जाता है। हाय 7वां दिन है जबकि बीबियों को ऊंटों पर बिठा कर, 7वां दिन है जबकि सैयद सज्जाद के हाथों में हथकड़ियां पड़ी हुई, पैरों में बेड़ियां पड़ी हुई, गले में तौके खारदार। अजीब बात है, अजीब बात है। इतना सख्त जुमला है रिवायतों का कि तौक के 2 मसले थे, एक वजन, एक उसकी बनावट। तो वजन तो मसला नहीं है कोई, बनावट इतनी सख्त थी कि उसमें कांटे निकले हुए थे और गर्दन से ऐसा चिपका हुआ था कि मेरा मौला जैसे जैसे कदम बढ़ाता था, सर को उठाता था, वो निकले हुए कांटे अंदर के गोश्त को काटते जाते थे।
हाय खून बहता जाता था मेरा बोला। रोने वालों, ये असीरों की जरा सी एक हालत को मैंने इशारे में बयान किया, और एक अजीब गुर्बत, इमाम का सर मुकद्दस 10 मुहर्रम को, बाज़े रिवायात हैं 11 मुहर्रम को काफिले से पहले, बल्कि 10 मुहर्रम की शाम को शाम गरीबा के बाद इमाम के सर को रवाना कर दिया गया, सिर्फ इमाम के सर को, जल्दी से लेकर जाओ, कहाँ ले जाओ, कूफे की तरफ। बड़ी तेज रफ्तार घोड़ों के साथ कुछ लोग चले हैं, और सर जिससे दिया है इसका नाम है खूली इब्न यजीद असबई, खुदा की इस पर लानत हो। सर को कैसे ले जाना है, क्या छुपा के ले जाना है, तो जहां कोई आबादी करीब आती थी, ये मलून घोड़े की खोली में सर को डाल देता था। ये खोली क्या होती है, जहां घोड़े का दाना और घास रखी जाती है ना। हाय हुसैन, जहरा का लख्ते जिगर, आपने सुन लिया, मैंने पढ़ दिया। बड़ी तेजी के साथ खोली मलून के निकाह में दो खवातीन का तस्करा है, एक अंसारी कबूली कबीले से है, इसका नाम है अलयूफ, ये रहती कूफे के बाहर, कूफे के दरवाजे के बाहर। ये पहुंचने में इतना लेट हुआ कि कूफे के दरवाजे बंद हो गए। ये अपने उस घर में गया, इसकी ये जो शरीक हयात अलयूफ है, ये मोमिना है, अहले बैत की मानने वाली। घर में दाखिल हुआ, अब घबराता है, कैसे छुपाए सरे हुसैन को, कहाँ रखे, बड़ा जुल्म किया, हाय हुसैन, इतना जुल्म किया कि जलते हुए तंदूर में, इसमें रोटियां पकाई जा चुकी थी और अभी ठंडा ना हुआ था, उसमें सरे इमाम को डाल दिया। हाय, रात का एक पहर गुजरा है, अचानक सोते सोते अलयूफ इसकी बीवी की आंख खुली, देखा घर में ऐसी रोशनी है कि ऊपर से अमारियां उतर रही हैं, सहन में अजीब मंजर देखती है कि अमारी उतरी है, अमारी से एक बीबी पहलू थामे हुए, हाय हुसैन, एक बीबी बाजू थामे हुए है, हाय क्रीशे मुबारक पे खून लगा हुआ, गिरबान चाक किए हुए, ये हस्तियां तंदूर के करीब आई हैं और रोते रोते तंदूर के ढकने को हटाया है, कटे हुए सरे हुसैन को आगोश में लिया, वा गुर्बता वा मोहम्मदा, हाय माँ, कौन माँ जो हुसैन के सर को गोद में लेने के लिए बस एक जुमला सुनना, मातम करोगे, जितना रो सको रोना, जिनकी माएं सलामत है अपनी माँ को याद कर ले, नमा को बड़ी मोहब्बत होती है औलाद से, जब हजरत अब्बास के सरे अकदस को मेरे मौला हुसैन ने गोद में लिया था ना, और इमाम के गोद की गर्मी को अब्बास ने महसूस किया, अपने सर को जमीन पे डालते थे, इमाम ने रो के पूछा, भैया ये क्या कर रहे हैं, फरमाते थे, आका मैं गुलाम, मेरा सर नर्म मकाम पर हो, आपकी गोद में हो, मौला मुझे समझ में नहीं आता आपकी गुर्बत में कौन होगा जो आपके सर को गोद में लेगा। फरमाया, भैया अब्बास मत घबरा, अरे मेरी दुखी आ रही माँ फातिमा, अल्लाह लानतुल्लाह अला القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون। بار الله واسطه محمد وعلى محمد کا ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, بار الله واسطه محمد وعلى محمد کا, پروردگار شب جمعہ ہے, تمام مانگنے والوں کی مرادیں پوری فرما, بار الله واسطه محمد وعلى محمد کا, پروردگار شب جمعہ ہے, شب جمعہ ہے, نام حسین کا واسطہ, हुसैन की दुखियारी माँ फातिमा जहरा का वास्ता, परवरदिगार शहजादी कौनैन का वास्ता, जिनके रिस्क में मसाइल हैं उनके रिस्क में वसअतें अता फरमा, बरकतें अता फरमा, परेशानियाँ दूर फरमा, नाम मादर हुसैन का वास्ता, परवरदिगार हमें शब जुमा करबला मौला के जायरीन में शामिल फरमा, बारला वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, इंतकाम खून हुसैन में ताजील फरमा,
परवरदिगार वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत गुजारों में हम सबको शामिल फरमा। बारला वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का औलाद के लिए दुआ की तमास मालिक, जो मोमिन बे औलाद हैं औलाद नरीना सालिह ने इनायत फरमा। बारला वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का मुझ तमाम दुआएँ कबूल मकबूल फरमा। और सूरह फातिहा की इल्तमा से बराए साले सवाब मरूम हाजी कासिम गुलाम के जो यहाँ खिदमत करते रहे तमाम के लिए सूरह फातिहा पढ़ दीजिए। बिस्मिल्लाह रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बजाए मुहम्मदिन व अलैहिल मासूमीन बरहमतिका या अरहमर राहिमीन मातम हुसैन।